क्या रहेगा यात्रा गुजरात के लोगों कैसा लगा बहुत बड़ा अच्छा अनुभव रहा हमारे लिए गुजरात से आंध्र प्रदेश से और बहुत से स्थानों से आज की यात्रा थी लेकिन उसमें विशेषकर गुजरात के लोगों ने बहुत ज्यादा प्रभावित किया हमें उनका कल्चर हमें देखने को मिला यहाँ गरबा किया गया क्योंकि हमने अपनी ओर से प्रशासन ने हमारे साथ मिल के लोगों की जो यात्री आते हैं उनकी सुविधा के लिए बहुत अच्छे इंतजाम किए हैं बहुत अच्छे अरेंजमेंट्स किए हुए हैं तो हमने डीजे वगैरह और लोगों के जो यात्री आ रहे हैं उनके इंटरटेनमेंट के लिए लगाए हुए हैं तो उन्होंने गुजराती सॉन्ग्स वगैरह लगवाए उस पर उन्होंने गरबा किया और यहाँ का जो माहौल था वह पूरा गुजरात में हो गया हमें बहुत अच्छा लगा हमने ये पहली बार प्रैक्टिकली अपने सामने गरबे का ये दृश्य देखा और हम इससे बहुत प्रभावित हुए पंजाबी इसमें झुमने लगे हाँ पंजाब का कल्चर भी देखने को मिला हमें बहुत अच्छा लगा पंजाबी कल्चर तो यहाँ पे चलता है हमारे यहाँ पे लेकिन गुजराती कल्चर हमारे यहाँ पे नहीं है जो हमने पहली बार देखा और हम उससे बड़े प्रभावित हुए घूमते कैसा लग रहा था बहुत अच्छा महसूस हो रहा था और मन हमारा भी मचल रहा था कि हम भी ऐसा गरबा करें तो चलो अगर भगवान भोलेनाथ की कृपा रही तो ऐसे ही यात्रा आती रहे ऐसे ही हमारे बंधु जो गुजरात के यहाँ आते हैं या और स्टेटों से आते हैं, आते रहें, तो हर कल्चर जो है हमें देखने को मिलेगा उससे हम बड़े प्रभावित होते हैं हम प्रयास करते हैं कि जो यात्री हमारे पास आया है वो यहाँ से खुश होकर जाए भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद लेके जाए और वो अपने साथ और संख्या लेकर के यहाँ आए पूरा वर्ष ये यात्रा चलती रहे हम सभी यात्रियों का अभिनंदन करेंगे उनका स्वागत करेंगे हम उन्हें अपने घरों में ठहराएंगे उन्हें किसी प्रकार की भी असुविधा नहीं होने देंगे उनकी सुविधा का पूरा ध्यान रखा जाएगा पटेल हमें राजकोट थी बजरंग दल मधाए बुढ़ा अमरनाथ यात्रा में आया थी और न्याय थी आया पूछ में आई અને ખૂબ ખૂબ ગરબા લીધા ખૂબ ખૂબ એન્જોય કર્યો અને ખૂબ ખૂબ બધાને મજા આવી અને બધાએ હસી મળી સાથે રહી એકબીજા ભાઈચારાથી એકબીજાના વેર ભૂલી ભૂલીને બધા પ્રેમથી રહ્યા અને આનંદ ખૂબ ખૂબ આનંદ કર્યો હા લેડીઝ એટલે ગરબાનો પહેલો વિષય અને હજી નવરાત્રી નથી આવી તે પહેલા અમે અહીંયા એમ થયું કે અમને નવરાત્રી આવી ગઈ એવો માહોલ બનાવી અને બધાને ખુશ ખુશ કરી દીધા અને અમે પણ ખૂબ ખૂબ ખુશ થયા બહુ સરસ બહુ સરસ બહુ આનંદ આવ્યો બહુ એન્જોય કર્યું બહુ એન્જોય કર્યું કર્યો જમ્મુવાળા અમારી સાથે રાસ પણ લેતા હતા પણ કે અમને શીખવાડો એટલો એટલો એને એનો પણ માહોલ અમે બનાવ્યો અમે બોલ્યા એને રમાયડ્યા એ રયમાં અમે સાથે બેસી અને સાથે ભજન પણ કર્યા સાથે એક રક્ષાબંધનનો માહોલ પણ ઉજવ્યો અને સાથે એકબીજા સાથે ભાઈચારો રહી અને આખા દેશનું ગૌરવ વધાર્યું